अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत वीडियो लाया हूँ जिसमें मैं आपको गुजरांवाला नस्ल की बकरियाँ दिखाऊंगा। और भी यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की नस्ल की बकरियाँ हैं। ये देखें, ये गुजरांवाला नस्ल की बकरियाँ खड़ी हुई हैं। खूबसूरत ब्लैक एंड वाइट कलर है इनका। बहुत खूबसूरत बकरियाँ ये लमोचड़ बकरी खड़ी हुई है। और भी इसमें बहुत सी मुख्तलिफ़ किस्म की ये बकरियाँ खड़ी हुई हैं। ये बकरियों का एक देहात में फार्म है जिसमें मैं आपको मुख्तलिफ़ किस्म की बकरियां दिखा रहा हूँ। यहाँ पर कुछ इन्होंने भेड़ें भी रखी हुई हैं। आप लोग देख सकते हैं, ये सामने एक भेड़ खड़ी हुई है, माशाल्लाह खूबसूरत है। इसमें बकरियां आला नस्ल की बकरियां हैं। ये देखें, व्यूअर्स, ये बकरियां इन्होंने फार्मिंग के लिए रखी हुई हैं और ये इनको सेल भी करते हैं। हमने इनसे एक अभी भेड़ ली है, वो सामने देखें, वो उसको बांध रहा है थोड़ा दूर वाली साइड पे। तो ये इस भेड़ ने छोटे छोटे अपने बच्चे भी दे रखे हैं। ये 2 दिन पहले के बच्चे हैं। ये देखें, ये कितनी खूबसूरत भेड़ है माशाल्लाह। इसके साथ और बकरियां वगैरह भी हैं। ये गुजरांवाला नस्ल की बकरियां, ये मुख्तलिफ़ देसी नस्ल की बकरियां हैं। इसमें एक ऐसी बकरी है जिसने अभी अभी बच्चा दिया है, जो मैं अभी आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। वो मेरे आने से तकरीबन 10-15 मिनट पहले उसने बच्चा दिया है। ये सामने बकरी खड़ी है जिसने अभी 10-15 मिनट ये अभी बच्चा दिया है, आप लोग देख सकते हैं। ये इसका बच्चा पड़ा हुआ है, ये चल फिर नहीं सकता। अभी 1 घंटे के बाद ये तकरीबन ठीक हो जाएगा, चलना शुरू कर देगा। ये देखें, ये बकरी इसके थन दूध से भरे हुए हैं। ये कुछ देर बाद इसका दूध निकालेंगे, इसके फल को भी पिलाएंगे। ये अभी उसके फल को उठा रहा है ताकि ये खड़ा हो सके, मगर ये अभी बहुत कमज़ोर है। ताज़ा ताज़ा ये पैदा हुआ है, इसलिए जो है ना थोड़ा कमज़ोर है। इसने दूध वगैरह नहीं पिया। जैसे ही ये दूध वगैरह माँ का पिएगा तो ये एक्टिव हो जाएगा। ये अभी एक बकरी मेरे पास ही खड़ी है। ये राजनपुर नस्ल की बकरी है। ये भी माशाल्लाह खूबसूरत है। व्यूअर्स, आप लोग भी बकरियों की फार्मिंग करें। ये बहुत ही मुनाफा बख्श कारोबार है। इसमें बहुत सारे पैसे बचते हैं, लोगों को बहुत नफ़ा होता है। व्यूअर्स, आप हमारी वीडियो देखने के बाद इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारा चैनल पेट्स डिस्कवरी सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको बर वक्त मिले। वीडियो देखने का शुक्रिया।